हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू दिस वीडियो। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में साउंड्स ऑफ ऑब्जेक्ट्स यानी कि वस्तुओं की आवाज़ें, जैसे कि घंटियों का टनटनाना, जूतों का चरमराना इत्यादि जैसे सेंटेंसेस लाऊंगा। तो कृपया आप लोग प्लीज़ वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और हाँ, शेयर इस वीडियो को अवश्य करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए दोस्तों, बिना देरी के हुए स्टार्ट करते फिर। जैसे कि पहला मेरा सेंटेंसेस, घंटियों का टनटनाना, रिंगिंग ऑफ बेल्स, रिंगिंग ऑफ बेल्स। नेक्स्ट, बंदूकों का गरजना, बूमिंग ऑफ गन्स, बूमिंग ऑफ गन्स। नेक्स्ट, जूतों का चरमराना, क्रैकिंग ऑफ शूज, क्रैकिंग ऑफ शूज। नेक्स्ट, सिक्कों का खनखनाना, जिंगलिंग ऑफ क्वाइंस, जिंगलिंग ऑफ क्वाइंस। नेक्स्ट, बिगुल का बजना, ब्लोइंग ऑफ बगल्स, ब्लोइंग ऑफ बगल्स। नेक्स्ट, घड़ियों का टिक टिक करना, टिकिंग ऑफ क्लॉक्स, टिकिंग ऑफ क्लॉक्स। नेक्स्ट, दांतों का कटकटाना, चैटरिंग ऑफ टीथ, चैटरिंग ऑफ टीथ। नेक्स्ट, वाष्प का सिसकना, हिसिंग ऑफ स्टेम, हिसिंग ऑफ स्टेम। नेक्स्ट, आग का चरमराना, क्रैकलिंग ऑफ फायर, क्रैकलिंग ऑफ फायर। नेक्स्ट, थालियों का खरखराना, रैटलिंग ऑफ डिशेस, रैटलिंग ऑफ डिशेस। नेक्स्ट, बादलों का गरजना, थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स, थंडरिंग ऑफ क्लाउड्स। नेक्स्ट, धाराओं का बुदबुदाना, बबलिंग ऑफ स्ट्रीम्स, बबलिंग ऑफ स्ट्रीम्स। नेक्स्ट, रेलगाड़ियों का धड़धड़ाना, रंबलिंग ऑफ ट्रेन्स, रंबलिंग ऑफ ट्रेन्स। नेक्स्ट, पट्टियों का खरखराना, रैटलिंग ऑफ व्हील्स, रैटलिंग ऑफ व्हील्स। नेक्स्ट, हवाई जहाज़ों का गरजते हुए उड़ना, जूमिंग ऑफ एरोप्लेन्स, जूमिंग ऑफ एरोप्लेन्स। नेक्स्ट, पंखों का फरफराना, फ्लैपिंग ऑफ विंग्स, फ्लैपिंग ऑफ विंग्स। नेक्स्ट, कब्जों का चरमराना, क्रैकिंग ऑफ हिंजेज, क्रैकिंग ऑफ हिंजेज। नेक्स्ट, हाथों का ताली बजाना, क्लैपिंग ऑफ हैंड्स, क्लैपिंग ऑफ हैंड्स। नेक्स्ट, राइफलों के धमाके की आवाज़, रिपोर्टिंग ऑफ राइफल्स, रिपोर्टिंग ऑफ राइफल्स। नेक्स्ट, धातुओं का टनटनाना, रिंगिंग ऑफ मेटल्स, रिंगिंग ऑफ मेटल्स। नेक्स्ट, पैरों का पटपटाना, पैटरिंग ऑफ फीट, पैटरिंग ऑफ फीट। नेक्स्ट, हवाओं का सनसनाना, व्हिस्टलिंग ऑफ वाइंड्स, व्हिस्टलिंग ऑफ वाइंड्स। नेक्स्ट, वर्षा का पटपटाना, पैटरिंग ऑफ रेन, पैटरिंग ऑफ रेन। नेक्स्ट, खूरों का खरखराना, क्लैटरिंग ऑफ हूप्स, क्लैटरिंग ऑफ हूप्स। नेक्स्ट, हथियारों का खरखराना, क्लैटरिंग ऑफ वेपन्स, क्लैटरिंग ऑफ वेपन्स। नेक्स्ट, इंजनों का सीटी बजाना, व्हिस्टलिंग ऑफ इंजन्स, व्हिस्टलिंग ऑफ इंजन्स। नेक्स्ट एंड लास्ट, पत्तियों का सरसराना, रस्टलिंग ऑफ लीव्स, रस्टलिंग ऑफ लीव्स। दोस्तों, ऐसे ही अंग्रेजी बोलने और सीखने के लिए मेरे चैनल का वीडियो अवश्य देखें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके उतना शेयर करें।
थैंक्स फॉर वॉचिंग। और हाँ दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड कमेंट करना ना भूलें।